सितारे कगने के मचलने लगे हैं कमरे भी बहुत जगे मचाने लगा है सितारे कगने के मचलने लगे हैं कमरे भी बहुत जगे मचाने लगा है सितारे कगने के मचलने लगे हैं कमरे भी बहुत जगे मचाने लगा है रसूलों के सरवर कियामत हुई है रसूलों के सरवर कियामत हुई है खुशी में फलक मौस कुराने लगा है रसूलों के सरवर कियामत हुई है खुशी में फलक मौस कुराने लगा है जुनेर भाई एक अच्छा शिराप के वाले पढ़ता हुई पयंबर हुदूदे हरम में खड़े है शायरी समझो पयंबर हुदूदे हरम में खड़े है सभी जूटे माबूद आउन्धे पड़े है सभी जूटे माबूद आउन्धे पड़े है सनम संग के लड़े खड़ाने लगे है सनम संग के लड़े खड़ाने लगे है हुबल गुल हुबल ला सुनाने लगा है सनम संग के लड़े असले में आप शायरी नहीं समझे हुबल जिसको लोग पूश्टे थे जिसको कहते हैं बड़ा ठापूश्ट सरकान ने मौला अली को कहा अली मेरे कांदे पे सवार हो जा और खड़े हो कर तोड़ दो हुबल गुल हुबल ला सुनाने लगा है पयंबर हुदूत हरम में खड़े है सभी जूटे माबूद ओधे पड़े है सनम संग के लड़ खड़ाने लगे है हुबल गुल हुबल ला सुनाने लगा है सुनाने लगा है अब एक शेड डबलिंग मत कीजिए रीदम दीजिए यकायक गुला में अली वो बनेगा यकायक गुला में अली वो बनेगा उसे क्या खबर थी वो बनेगा एकायक गुला में अली वो बनेगा उसे क्या खबर थी वो बनेगा जो चुपके से आकर बड़े पीर साहिब जो चुपके से आकर बड़े पीर साहिब के चुपके को घर से चुराने लगा है सरकार घौस आगम मतलख आला हदरत बहुत हुँड़ा है चुपके लगा है किसम खुदा की बहुत बड़ा बड़ा शेर पड़ रहा हूँ आपको या तो माईक के वे से समझ में नहीं आ रहा है कल समझ में आ जाएगा जो चुपके से आकर बड़े पीर साहिब के चुपको यारो चुराने लगा है चुराने लगा है चुराने लगा है चुराने लगा है अभी अब बास भाई ने एक शेर कलियर शरीप की वारगा में शेहनशाय कलियर की वारगा में एक शेर मैं पढ़ता हूँ कलंदरी साथ, दूआई चाहता हूँ जूँ नकाब अपने चेहरे से पीछे हटा कर कह दीजिए सुभान लग नकाब अपने चेहरे से पीछे हटा कर मेरा प्यारा मजमाइश जरूर बोलेगा हमारे बंगाल वाले इशारा में बात कर लेते हैं थोड़ा साउंड देबाएगा थोड़ा सा फिनी साउंड टीक कर दीगी तो में लोग भी बैचारी इसकी गलती नहीं है लोग जातरा पाला करता है इसना सही बात है हमारी कोई गलती नहीं बाबो गलती तो हमारी है हो नकाब इसमें थोड़ा सेगर आवास को अच्छा कर देए कितना चलता है इसे पानी में पानी को कैसे सीचा जाता है अच्छे से एकदम लाट मारके नहीं सीचा जाता है नकाब अपने चेहरे नकाब अपने चेहरे बीदम क्यों नहीं दे रहो तुम बीदम क्यों नहीं दे रहो पढ़ा कर फना चीज़ क्या है वका चीज़ क्या है ये कलियर का साबिर बताने लगा है पना चीज़ क्या है वका चीज़ क्या है ये कलियर का साबिर बताने लगा है इतना ही नाम दे रहा है कि लग रहा है धाम लगर शरीब में बढ़ा जा रहा है और प्यासे कह दें सुवान अल्ला अब मैं एक शेर पढ़ता हूँ और देखता हूँ कि मौला हुसेन का चाने वाला खामुश का इसे रख सकता है है खुद याज मगमूम पानी वजू का है खुद याज मगमूम पानी वजू का जमी है लहू की मुसला लहू का है खुद याज मगमूम पानी वजू का जमी है लहू की मुसला लहू का खसम रब किये सजे दए इबन है दर खसम रब किये सजे दए इबन है दर तू सजिदों की रोनक बढ़ाने लगा है अच्छा ये फुल बागी चावले है जो सख मैं पील हैडर में आ नहीं सकते है वो अली के नहीं का नहारा लगा नहीं सकते है अली के बैटने इचाज़त नाद है अब आप पी जिव्यत में जा नहीं सकते हैं कि तुम्हारा हाथ तोड़ देंगे एक बार सेट करके छोड़ने बुरा तो हाथ ऐसा ऐसा करता है क्या कहोगे तुम्हां तेरे बाग में भी कोई गुल खिलेगा हाथ तुझ को भी आउलाद का सुख मिलेगा तेरे बाग में भी कोई गुल खिलेगा हाथ तुझ को भी आउलाद का सुख मिलेगा जा अज मेरे जा जा अज मेरे जा जिसको गरीब नवास की बारगा से कुछ मिला है खामूस नहीं रहेगा जा अज मेरे जा ऐ मेरे भाई यो तू तवीबों का जा अज मेरे जा ऐ मेरे भाई क्यों तुझ को तवीबों का चयक लगाने लगा है मक्ता सुने जब हुदूर आए तो बेटियों को उससे पहले जिन्दा कार दिया जाता था जब मेरे नभी आए तो बेटियों को इज़त मिल गए जिसको बेटी से प्यार है कहते सुभान अल्लाह ना अब कोई औरत अभागन रहेगी लगाएगी महेंदी सुहागन बनेगी ना अब कोई औरत अभागन रहेगी लगाएगी महेंदी सुहागन रहेगी ऐ हसान जम करो उसका चरचा जो इज़त जो औरत की इज़त पढ़ाने लगा है रसूलों के सरवल कियामद हुई है खुशी में फलक मुस्कुराने लगा है